शबनम जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। आपसे किसी को अर्जेंट बात करना है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको। शबनम जी, प्लीज पिक अप द कॉल।